उर्दू टीचर के मज्जत सामिन असलाकुम बाजिश्वरा किसी खास कैफियत में ऐसा शेयर कह डालते हैं जो अक्सर गलत फहमियों को जन्म देता है बाजात मज़ाहन भी शेर कहे जाते हैं लेकिन चौके कारी हमेशा संजीदगी से उस शेर की तशरीह करता है इसलिए मुख्तलिफ अंदाज में तशरीहत की जाती हैं मिसाल के तौर पर मीर का ये शेर मीर क्या सादे हैं बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार के लड़के से दबा लेते हैं जाहरी तौर पर इस शेर का मफहम यही है कि मीर का कहना है कि उसी खूबसूरत लड़के से दबा ले रहे हैं जिसकी वजह से हम बीमार हो गए बाज लोग इस शेर की वजह से मीर जैसे शायर को हम जिन्स परस जानते हैं लेकिन इस शेर के पस मंजर को देखा जाए तो पता चलता है कि मीर ने यह शेर मज़ाहन कहा था पसमंज़र इसका कुछ यूं है कि मीर साहिब जहाँ रहते थे उसके करीब हकीम की दुकान थी कभी कभी मीर साहिब को भी दवा लेने के लिए उस दुकान पर जाना पड़ता था हकीम साहिब का साहिब ज़्यादा, जो कि अक्सर दुकान में होते थे बहुत ज़्यादा बनाव सिंगार करते थे ये बात मीर साहिब को खटकती थी क्योंकि मीर साहिब ख़ुद इंतहाई सादा तबा इंसान थे मीर साहिब ने उसकी बनाव सिंगार को तंज का निशाना बनाते हुए ये शेर कहा था कैफियतें अतार के लोंडे में बहुत हैं। इस नुस्खे की कोई न रही हमको दवा याद इस तरह एक दूसरे मौके पर मीर साहब खुशगवार मूड में थे तो एक दूसरा शेर भी मजाहन कह दिया मीर क्या सादे हैं बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार के लोंडे से दवा लेते हैं